हाय फ्रेंड्स, मैं हूं शांतनु गौरव दास और आप देख रहे हैं टेक न्यूज़ दैट यू शुड लव। और आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं Realme Buds Wireless की। पहले जान लेते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस। ये एक पेन आता है मैग्नेटिक कंट्रोल्स के साथ 11.2 बेस बूस्टर ड्राइवर से। इसमें 12 आवर्स तक बैटरी बैकअप देता है। फ्लेक्सिबल नेक बैंड है, ब्लूटूथ वर्जन 5.0 है और ये स्वेट प्रूफ है। तो चलिए हम इसे अनबॉक्स करते हैं, तो एंजॉय कीजिए वीडियो। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग आवर वीडियोस। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल।